الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد باب الاستقامة استقامت کا بیان استقامت اس کو کہتے ہیں استقامت کے معنی آتے ہیں سیدھے چلنا استقامت کے معنی آتے ہیں سیدھے چلنا اور سیدھے راستے کے اوپر چلنا دو چیزیں سیدھے چلنا اسٹیڈ فاسٹ اور پھر سیدھے راستے کے اوپر چلنا اس کے اوپر جمے رہنا شریعت میں استقامت جو ہے مطلوب بھی ہے اور محبوب بھی ہے شریعت کے اندر استقامت مطلوب بھی ہے اور محبوب بھی ہے شریعت چاہتی ہے کہ انسان سیدھے راستے پر چلے اس چلنے کو شریعت نے پسند بھی فرمایا ہے اور پھر اس سیدھا راستہ پانے کے بعد اس کے اوپر جمع رہے ایمان پر جمع رہے اعمال صالحہ کے اوپر جمع رہے گناہوں سے بچنے کے اوپر جمع رہے یہ استقامت ہے گناہوں سے بچتا ہے بچتا رہے عمل کرتا ہے اچھا عمل کرتا ہے کرتا رہے پابندی کے ساتھ کرتا رہے تو اچھی چیزوں کے اندر استقامت یہ بہت اچھی چیز ہے شریعت کے یہاں مطلوب ہے اسی لیے ایک مرتبہ اگر دروس وغیرہ کے اندر بیٹھنے کی توفیق ہو گئی تو یہ اچھا عمل ہے تو پھر انسان کو اس کے اوپر استقامت کرنا چاہیے کہ پابندی سے آتا رہے استقامت کے اندر برکت ہے بلکہ صوفیہ کے یہاں کہا جاتا ہے کہ استقامت یہ کرامت سے بھی بڑی ہوئی ہے استقامت جو ہے کرامت سے بھی بڑی ہوئی ہے شیخ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ان کا ایک مرید آیا اور کئی سال لگا دیے ان کی خدمت جب جانے لگا تو وہ کہنے لگا کہ میں نے آپ سے کبھی کوئی کرامت نہیں دیکھی کرامت نہ دینے میں رہے گا یہ میرے کل انگلش کی چونکہ انگلش بیچاری معذور لینگویج ہے اس لیے یہ ایک ہی لفظ ہوتا ہے عربی میں انبیاء کے لیے معجزہ بولا جاتا ہے اور کسی اللہ والے سے صادر ہو اس کو کرامت کہتے ہیں یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں تو کہا کہ میں اتنے سال آپ کے پاس رہا تو میں نے تو کوئی کرامت آپ کے پاس نہیں دیکھی تو شیخ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اتنے سالوں میں تم نے مجھ سے کوئی کام شریعت کے خلاف دیکھا تم اتنے سال میرے پاس رہے ہو تو تم نے کوئی کام شریعت کے خلاف دیکھا ہے تو کہا کہ نہیں دیکھا کہا یہی کرامت ہے یہی کیا ہے کرامت ہے کسی چیز کے اوپر جمے رہنا کہ اللہ نے شریعت پر چلنے کی توفیق دی ہے اب انسان جمع رہے اس کے اوپر اللہ نے تبلیغ کے ساتھ وابستہ کیا ہے انسان جمع رہے اس کو
ऐसे नहीं कि वो पेप्सी की बोतल की तरह वो खोला तो जोर से जोश निकला और फिर ठंडा हो गया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एक मरतबा जा रहे थे मस्जिद नबी से, तो एक रस्सी देखी, एक रस्सी बंधी हुई थी मस्जिद के अंदर, रोक बंधी हुई। तो अल्लाह के नबी ने हजरत आयशा से पूछा कि ये रस्सी कैसी है, कहा कि ये रस्सी कैसी। तो कहा कि अल्लाह के अभी एक औरत आती है इबादत करने के लिए, वो इबादत करती है, जब इबादत से थक जाती है उसको उकताहट महसूस होती है तो अपनी चोटी को रस्सी से बांध देती है, अपनी चोटी को रस्सी से, ताकि अगर नींद आ जाए तो बाल खींचे तो आंख खुल जाए। शरीयत में ऐसी इबादत मतलब नहीं है, शरीयत में ऐसी इबादत को मतलब नहीं, ये पसंदीदा नहीं। इंसान करे थोड़ी चीज करे लेकिन पाबंदी से करे, थोड़ी चीज करे लेकिन पाबंदी से करे। एक मरतबा जोश चढ़ गया और 10 पारे पढ़ डाले और फिर पूरा साल कुरान ही नहीं पकड़ा है, इससे बेहतर है कि रोजाना 5 सफे पढ़े लेकिन रोजाना इस्तेकामत के साथ हमेशा के लिए पढ़े, ये मतलब। तो इसी तरह ये भी है, इंसान को अगर किसी दीनी चीज से वाबस्तगी नसीब हो, तौफीक हो अल्लाह की तरफ से, उसके तो पाबंदी करे, ये इस्तेकामत है, जो कि बाप से मुनासिब है इसलिए बता दिया। और फिर एक चीज अजीब है कि बाद लोगों का मिजाज ये होता है कि अगर कोई बाहर से आलिम आ गया तो माशाल्लाह बड़े जोशों से आ जाएंगे, हालांकि असल तो ये है कि हम अपने जो लोकल उलमा है उनसे इस्तिफादा करें। मैं आपको इंसिडेंट बताता हूँ, हदीस से, हजरत अलकमा रहमतुल्लाह अलैह ताबेई कूफा के रहने वाले, कूफा, एक मरतबा सफर करके गए दमिश्क, मस्जिद में जाके उन्होंने दो रकात नमाज पढ़ी, अल्लाह ताला से दुआ की, क्या दुआ की कि अल्लाह मैं ये स्ट्रेंजर प्लेस के ऊपर आया हूँ, बिल्कुल नई जगह के ऊपर आया हूँ, मैं किसी को जानता नहीं हूँ, देखो यहाँ पर बुजुर्गों की हर अदा के अंदर हमारे लिए लेसन होता है, हमारे लिए उसके अंदर तालीम होती है, हमारे लिए सबक होता है कि इंसान अगर नई जगह के अंदर जाए तो अल्लाह ताला से दुआ करे, क्या दुआ करे कि अल्लाह मैं यहाँ किसी को जानता नहीं हूँ, अल्लाह कोई पहचान वाला बना दे, अल्लाह मेरे लिए यहाँ रास्ता निकाल दे। अब्बास उलमा ने लिखा है कि इंसान नई जगह पर जाए तो ये दुआ पढ़े, रब्बी अंजिलनी मुनज़लम मुबारकम वा अंत खैरुल मुनज़िलीन। तो उन्होंने दुआ की कि अल्लाह मैं किसी को जानता नहीं हूँ, मुझे कोई अच्छा दोस्त दे दे यहाँ, मुझे कोई अच्छा दोस्त। अब इन्होंने नमाज खत्म की, दुआ खत्म की, दुआ खत्म करने के बाद फरमा दें कि मैं बैठा हुआ था, मिश्कात शरीफ के अंदर ये बात मौजूद है, मैं हवाला भी दे देता हूँ, मैं बैठा हुआ था कि अचानक एक बड़े मियाँ बुजुर्ग मेरे बाजू में आके बैठ गए, तो चेहरे मोहरे से शक्ल से ऐसा लग रहा था कि कोई अल्लाह वाले इंसान है, कोई बड़े आदमी है। तो मैंने लोगों से पूछा कि भाई ये कौन है, तो लोगों ने मुझे बताया कि ये सहाबी रसूल अबू दरदा रजी अल्लाह तआला, ये सहाबी रसूल अबू दरदा रजी। तो यहाँ मैंने उनसे मुसाफा किया, सलाम जान पहचान की, कि मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मुझे अच्छा जलीस अता फरमा, अच्छा दोस्त अता फरमा, अच्छा रहनुमा यहाँ पर अता फरमा, और सहाबी से बढ़कर तो कोई यही नहीं हो सकता, अल्लाह ने आपको मुझे अता फरमाया। तो अबू दरदा खुश नहीं हो गए, वाह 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 तुम्हारी दुआ कबूल हो गई, और अल्लाह ने तुमने नेक इंसान मांगा था, अच्छा साथी मांगा था, अल्लाह ने मुझे दे दिए। अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा कि कहाँ से आए हो, तो कहा कि मैं कूफा से आया। अच्छा कूफा से आए हो, तो कहा कि कूफा के अंदर उम्मे अब्द नहीं है, इब्ने उम्मे अब्द नहीं है कि जो नबी का मिसवाक उठाते थे, नबी का पिलो उठाते थे, नबी के लिए वुज़ू का पानी रखते थे, यानी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला, क्या वो कूफा में नहीं है। फिर कहा कि क्या वहां अम्मार बिन यासिर नहीं है, वहां पर हजरत अम्मार नहीं है, क्या वहां पर वो नहीं है जिसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सीक्रेट बताए थे, सारे राज की बातें बताई थी, यानी हजरत हुज़ैफा इब्ने यमान रज़ी अल्लाह तआला।
इसकी शराह में मुहद्दिसीन ने यह लिखा है कि अबू दर्दा ये कहना चाहते हैं कि जब तुम्हारे यहाँ इतने अच्छे अच्छे उलमा मौजूद है जो तुम उन्हीं से इस्तिफादा करो, उन्हीं से फायदा हासिल करो, तुम यहाँ क्यों आए हो? ये बहुत गहरी बात है, सोचने की बात है। और आप उन लोगों का हाल भी वही है कि जो कोई माशाल्लाह ठीक है अल्लाह वाले आते हैं उनकी ज्यारत एक मुस्तकिल चीज है, लेकिन उनका हाल वही है कि वो आते हैं साल में दो ही मर्तबा, जब वो आएंगे तो आएंगे वरना अपनी मस्जिद से दूर। असल तो ये है, असल में क्या होता है कि अगर कसरत से हम बहुत ज्यादा मस्जिद में बाहर से उलमा बुलाएंगे, होना कि इन्हीं को इस्तेमाल करो। अभी एक आलिम की दावत देने के लिए किसी ने बताया कि 8 महीने से कोशिश कर रहे हैं लेकिन अभी मौका नहीं मिल रहा। अगर तुम 8 मरतबा अपने इमाम साहब के पास आए होते कि हमको इस मौजू के ऊपर बात सुनना है तो वो आपको उसी सब्जेक्ट के ऊपर वो तैयारी करके आपको सुना दे। फिर क्या होता है कि इससे आवाम का जहन खराब होता है। अब आप बहुत ज्यादा लोगों को बाहर से लाएंगे तो उसका मतलब ये है कि भाई हमारे लोकल उलमा को कुछ आता पता नहीं है, फिर उनकी जो अकीदत है वो उन्हीं के साथ रह जाती है। इनसे जो फायदा होना चाहिए, इनके साथ जो कनेक्शन होना चाहिए, जो रब्त होना चाहिए, वो नहीं रहता। बहुत जरूरी है, काबिल गौर बात है। और मैंने आपको इनसे भी तो भाई इस्तेकामत जो है पाबंदी शरीयत के अंदर ये बहुत ही मतलूब है और उसको करामत से भी ऊपर है। एक इंसान है, तेज आंधी चल रही है, हवाएं स्ट्रॉन्ग चल रहा है, उसमें अगर वो कैंडल लेके बाहर चला जाए और 3 माइल चलता जाए उसका कैंडल जो है वो न बुझे, वैसे ही वो जल रहा है, आप क्या कहेंगे? मिरेकल है। हम क्या कहेंगे? ये मिरेकल है, ये जिसकी करामत है। इतनी तेज हवा के अंदर वो कैंडल लेके चल रहा है, उसका कैंडल बुझ नहीं रहा। और एक इंसान है, उसके सामने गुनाहों का तूफान चल रहा है, बाहर निकले तो वसाविस हैं, गुनाहों के सारे असबाब मौजूद हैं, जितना इम्कान पॉसिबिलिटी है सारे मौजूद है गुनाह के लिए, लेकिन वो गुनाहों के स्ट्रोंग के अंदर अपने आप को गुनाहों से बचा के शरीयत के ऊपर चल रहा है, अपने आप को सुन्नत के ऊपर कायम किए हुए हैं, तो क्या ये करामत नहीं? ये करामत नहीं?